जल्दी चलो रे हो, नहीं तो भंडारा खत्म हो जाएगा। हाँ बेटा, मैं तो 4 दिन का स्टॉक कर लेंगू। हाँ, जा फ्राई दाना में सब्जी बल्ला बेंगू और चड्डी में पूरी बल्ला बेंगू। मैं तो जा में चाय लेके आऊंगी। हाँ, मैं चाय बहुत पीती हूँ, 1 महीना का चाय हो जाएगी मेरे घर का जे। हाँ बेटा, मैं तो जा में हलवा लेके आऊंगा गाजर को। हाँ, फिर मस्त खावेंगे, पूरे जारे कट जावेंगे हलवा के। कोई पूरी पूरी पूरी, बैंगन को भत्ता, बैंगन को भत्ता, गरम गरम चाय भैया, चाय आजा भैया, गरम गरम चाय। गोलगप्पे भैया, आजा भैया, जल्दी चले यार दौड़ के, कंबल ओढ़ के।